अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है सैयद आरिस अली और आज हम आपको दिखाने वाले हैं। आज हम गए थे लालूखेत बर्ड्स मार्केट, तो आज हम आपको दिखाएंगे लालूखेत बर्ड्स मार्केट के परिंदे। वहाँ पे परिंदे मिलते हैं। आपके आते थे tota है। कितने का ये? 3500। ये कोई अलग चीज़ है। अभी उन्होंने 3500 तो शिकरे के होते हैं 10 मार्केट में। ये आम शिकरा क्या है? ये ऑरेंज कलर में, हम तो फिर इसके मांग। मैंने पहली दफ़ा देखा है। नायाब नस्ल है, ये मिलते भी नहीं है, 100 में से एक निकलता है। लाइक सब्सक्राइब प्रेस नहीं, ये तो एंटीक चीज़ है भाई, कहाँ मिलेगी? यहाँ से अभी कलर भी चेंज करेगा। अच्छा है भी। हाँ बस नहीं, ये तो एंटीक चीज़ है भाई, कहाँ मिलेगी? जी भाई यार नहीं है, दोनों ना 35,000 एक कितने का जो भाई? ये 2500 रुपये का। हाँ पियर है, लगा हुआ भाई, अंडे बच्चों वाला। अभी पट्टे बेचे इसमें।